तो गाइस इतनी सोचने की कोई बात नहीं, आपको बेस्ट साउंड इफेक्ट बता दूंगा। बोले तो अभी के टाइम पे बहुत ट्रेंडिंग में चल रही है और यूजफुल भी है बहुत, तो वही आपको बताने वाला हूँ। बट और एक बात, मेरे चैनल पर नए हो तो एक सब्सक्राइब करो और लाइक तो बनता ही है, कर दो यार। ठीक है, तो जाओ, तो चलो वीडियो को शुरू करते हैं। तो यहाँ पर वीडियो को देखते रहो। तो गाइस मैंने तो बता दिया आप लोगों को टॉप 5 साउंड इफेक्ट के बारे में। तो उसको डाउनलोड करने के लिए मेरे इंस्टाग्राम में जाना होगा, मेरे को फॉलो करना होगा और मेरे को डीएम करना होगा। तो चलो गाइस, आज का वीडियो यहाँ पर ही खत्म करता हूँ। तो बाय गाइस।